हेलो गाइस, कमाल की जानकारी देंगे आज इस वीडियो में। तो आज जानेंगे कि फ्रिज का जो फ़िल्टर है, फ़िल्टर का अंदर में क्या रहता है। तो फ़िल्टर का अंदर में देखिए छोटा छोटा पत्थर जैसा रहता है, इससे ही गैस फ़िल्टर होता है। ठीक है, तो ये हम लोग का फ्रिज के पीछे में लगता है। ठीक है, तो इसका अंदर में देखिए हम लोग काटे हैं, तो इसका अंदर में ऐसा छोटा छोटा पत्थर जैसा रहता है, इसी से गैस फ़िल्टर होता है। ठीक है, तो ऐसे ही जानकारी के लिए चैनल को दबा के लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। जय हिंद।